आज है एजी इवनिंग स्नैक्स रेसिपी का एपिसोड 2। आज के स्नैक्स में है हेल्दी और चटपटा ओट्स कटलेट। इसके लिए मैंने एक बाउल में ओट्स और दही को मिक्स करके 15 मिनट के लिए साइड में छोड़ के वेजिस को बारीक चॉप करना शुरू किया। मुझे तो लगा ही नहीं था कि ये रेसिपी हेल्दी के साथ साथ इतनी टेस्टी बनेगी। 15 मिनट हो चुका है तो अब इसमें मैं डालूंगी चॉप किया हुआ गाजर, प्याज, कैप्सिकम, एक बॉइल्ड आलू मैश करके, थोड़ा सा अदरक और साथ ही अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और धनिया पत्ता, इन सबको अच्छे से मिला लिया है। अब इससे छोटे छोटे कटलेट बना के पैन में दोनों साइड अच्छे से सेक के निकाल लेना है। इसे सॉस या चटनी के साथ एंजॉय करें। ये रेसिपी आप भी बनाएं और दोस्तों के साथ शेयर करें। बाय बाय।